और असम से प्रतिबंधित कफ सिरप जब्त। जी हां, पुलिस ने 2 तस्करों को गिरफ्तार किया है। कार से मिली 30 लाख की कफ सिरप। कार में लगा था असम सरकार का स्टिकर और कार में करीब UEM जयपुर एक आदर्श लक्ष्य है। भावी छात्रों के लिए अच्छी नौकरी, भविष्य के लिए तैयार कौशल के साथ अच्छी शिक्षा। 3000 कफ सिरप की बोतलें थी। ये कार गुवाहाटी के नगांव जा रही थी। देखिए, कफ सिरप जिस गाड़ी से बरामद की गई उस पर असम सरकार का स्टिकर लगा हुआ था। हालांकि यहां पर इन सभी तस्करों को पकड़ा गया और ये सिरप बरामद की गई। 30 लाख की प्रतिबंधित कफ सिरप है ये, जिसे पुलिस ने बरामद किया है इन तस्करों से। महाराष्ट्र से खबर है। महाराष्ट्र में रेजिडेंट डॉक्टर्स की हड़ताल आज रात 12 बजे से हड़ताल शुरू होगी। होम्योपैथी डॉक्टर्स को MMC रजिस्ट्रेशन का विरोध, अनिश्चितकालीन हड़ताल का ऐलान किया। शुरुआती 24 घंटों में इमरजेंसी कैजुअल्टी सेवा जारी रहेगी। तो महाराष्ट्र में रेजिडेंट डॉक्टर्स का ये हड़ताल है और बताया ये जा रहा है कि शुरुआती 24 घंटे में इमरजेंसी कैजुअल्टी सेवा जारी रहेगी, लेकिन उसके बाद उस पर भी प्रभाव पड़ सकता है। होम्योपैथी डॉक्टरों को MMC रजिस्ट्रेशन का विरोध किया जा रहा है।